दोस्तों ये हमारे पास 0.5 HP का हैवेल्स कंपनी का टिल्लू पंप है। और देखिए दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है करता हूँ। देखिए दोस्तों तो बहुत ज़्यादा ये लोड भी ले रही है और गूं गूं की आवाज़ भी आ रही है। देखिए दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं चल रही है। ये जो प्रॉब्लम है वो एकदम से अजीब प्रकार की प्रॉब्लम है। मैंने दोस्तों इसका कैपेसिटर जो है वो भी निकाल के टेस्ट किया, वो भी एकदम से परफेक्ट दिखा रहा है। देखिए मैं इसको सीरीज से एक बार आपको टेस्ट भी करके दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये हमारे पास में सीरीज वाला सॉकेट है और इस सॉकेट में हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। देखिए जो फॉल्ट हमने ट्रेस किया इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन फॉल्ट जो था वो हमारा है कैपेसिटर का ही। आखिरकार वो हमें कैसे पता लगा दोस्तों, जब हमने इस कैपेसिटर को लगाया सीरीज वाले सॉकेट में और इसको टच किया तो इसमें देखिए कोई भी स्पार्किंग नहीं हो रही है। यानी कि अगर आप एक सही कैपेसिटर लेते हैं और उसको जब आप पावर सप्लाई देते हैं और उसके बाद में जब आप इसके वायर को टच करते हैं तो इसमें एक स्पार्किंग की आवाज़ आती है, क्योंकि जो भी कैपेसिटर होता है इसमें करंट स्टोर हो जाता है। तो इसकी जो स्टोरेज क्षमता है वो ख़त्म हो चुकी है और ये कैपेसिटर हमारा इंटरनली शॉर्ट हो चुका है। देखिए वैसे देखने भागने में एकदम से ओके है, कोई भी कमी नहीं लग रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक नया कैपेसिटर लेते हैं और नए वाले कैपेसिटर को भी टेस्ट करके दिखाते हैं। ये देखिए एप्कोस कंपनी का कैपेसिटर है। इसको जब हमने पावर सप्लाई में टेस्ट किया और जब इसको लगाया, देखिए अभी कोई भी स्पार्किंग नहीं आई है, लेकिन दोबारा में देखिए फ्रेंड्स बोला। तो इस तरह से ये कैपेसिटर हमारा बोल रहा है। तो फाइनली मैं इस कैपेसिटर को इस पर लगा देता हूँ और इससे हम चेक करके देखते हैं। देखिए कैपेसिटर मैंने लगा दिया है। अब इसका मैं जो इनकमिंग पावर सप्लाई वाले वायर हैं वो भी लगा देता हूँ। तो ये कॉमन वायर पे मैंने एक वायर लगा दिया और दूसरा वाला वायर मैंने अपने हाथ में पकड़ रखा है और इसको मैं मेन लाइन से कनेक्ट कर दिया। अब मैं स्विच को ऑन करके इसको चेक करके देखता हूँ। देखिए ये हमारा जो है जिस पे गांठी बनी हुई है ये हमारा रनिंग वायर है। रनिंग वायर पे जब मैं इसको लगाता हूँ तो देखिए मोटर हमारी परफेक्ट चल रही है। तो फ्रेंड्स कभी भी इस प्रकार की अगर आपको कोई समस्या है तो एक बार कैपेसिटर को भी चेक करके देख लीजिएगा। कभी कभी ऐसा होता है कैपेसिटर रीडिंग जो है वो सही दिखाता है लेकिन इंटरनली शॉर्ट हो जाता है। तो इस कैपेसिटर को चेंज करने से हमारी जो प्रॉब्लम थी उसका सलूशन हो चुका है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।